कोरोना संक्रमण के चलते इंदौर में जारी जनता कर्फ्यू के दौरान पुलिस प्रशासन की खासी सख्ती देखने को मिली। प्रमुख चौराहों पर पुलिस जवानों ने आने जाने वाले वाहनों को रोककर उनसे बाहर निकलने का वाजिब कारण पूछा और जो सही कारण नहीं बता पाया उसके खिलाफ कार्रवाई की गई। बनेगा चालन। अब ये नहीं रोक रहे आप, डाल दो ना, हो गया ना, वीडियो ले लेना, बस डाल देना, तो डालेंगे इधर। इंदौर शहर में कोरोना संक्रमण का व्यापक असर देखने को मिल रहा है, जिसको देखते हुए 30 अप्रैल तक इंदौर शहर में जनता कर्फ्यू लगाया गया है। आम जनता की सुरक्षा को लेकर की गई सख्ती का असर भी शहर में देखने को मिल रहा है। प्रमुख चौराहों पर बड़ी संख्या में पुलिस बल मौजूद है। चौराहों से निकलने वाले वाहनों को रोककर उनसे उनके बाहर निकलने का कारण भी पूछा जा रहा है। जो भी सही कारण नहीं बता पाया उसके खिलाफ पुलिस ने सख्ती से कार्रवाई की। कार्रवाई कर रहा है और किस प्रकार की कार्रवाई कर चुका है? माननीय जिलाधीश महोदय द्वारा दिए गए निर्देश अनुसार हमारे द्वारा जो लोग मास्क नहीं पहन रहे टू व्हीलर पे या 4 व्हीलर में, उन लोग के चालान कार्रवाई कर रहे हैं। साथ में जो प्रतिबंधित चीज़ें हैं जैसे मच्छी है या वहाँ से इस टाइप का भी अगर कुछ हमको चेकिंग के दौरान मिलता है तो उसकी जब्ती कर रहे हैं और उनकी चालान कार्रवाई भी कर रहे हैं। और जो अनावश्यक रूप से लोग घूम रहे हैं उन लोग को भी हम लोग अस्थायी जेल भेज रहे हैं। अभी तक लगभग यहाँ से हमने 50 लोगों को अस्थायी जेल आज भेजा है। एक निगम के कर्मचारी का भी कौन है? जोन 11 के जोन अधिकारी हैं, उनके ड्राइवर ने मास्क नहीं पहना था, उस पर भी चालान कार्रवाई की गई है।